वेलकम टू यूट्यूब चैनल बेइंग इंजीनियर। तो दोस्तों, आज हम देखने वाले डोर्स एंड विंडोज़। ओके, टॉपिक काफ़ी इजी है यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए, साथ ही साथ एसएससी जेई, और अगर आप हायर एग्जाम्स के लिए अगर प्रिपेयर करते हो तो शायद आपके लिए ये टर्म्स काफ़ी यूज़फुल हो सकती है। तो हम स्टार्ट करेंगे डोर्स। ठीक है, डेफिनेशन देखते हैं दोस्तों। डोर्स मे बी डिफाइंड एज an openable barrier secured in a wall opening. It is provided to give an access to inside of a room. It consists of two parts, door frame and door shutter. ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों विंडोज़। A windows is a vented barrier secured in a wall opening. The function of the window is to admit light and air to the building and to give a view to the outside. A window consists of two parts. First one is window frame and window shutter. Then technical terms. तो दोस्तों आपको डायग्राम दिख रही है, ठीक है। डायग्राम के साथ में हम टेक्निकल टर्म्स समझ लेंगे। सबसे पहले आपका फ्रेम। A frame, it is an assembly of a horizontal and vertical members forming an enclosure to which the shutters are fixed. ठीक है, तो दोस्तों ये ओपनिंग होती है, असेंबली होती है हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल मेंबर्स की, जिसमें हम शटर्स को फिक्स करते हैं। ठीक है, अब शटर्स क्या होता है दोस्तों कि दीज आर द ओपनेबल पार्ट्स ऑफ ए डोर और विंडो। ठीक है, शटर्स क्या होता है आपका कि जो ओपनेबल पार्ट होते हैं जिसके थ्रू हम एंट्री या क्लोजर करते हैं। ठीक है, वो होता है आपका शटर्स। देन दोस्तों हेड, हेड आपको दिख रहा होगा डायग्राम में। क्या होता है हेड? दिस इज द अपर और अपर मोस्ट हॉरिजॉन्टल पार्ट ऑफ द फ्रेम। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों सिल। अब सिल का होता है दोस्तों, दिस इज द लोवेस्ट और अ बॉटम हॉरिजॉन्टल पार्ट ऑफ ए विंडो फ्रेम, नॉट प्रोवाइडेड इन डोर फ्रेम्स। ठीक है, तो आपको दोस्तों कहाँ दिखता है? ये मोस्टली आपको विंडो की जगह पे देखने मिल जाता है। आज के टाइम में हम सिल प्रोवाइड नहीं करते हैं। पहले उम्बरठा, हम इसे कहते हैं उम्बरठा। ठीक है, तो सिल प्रोवाइड पहले होता था, लेकिन आजकल हम डोर्स के लिए सिल प्रोवाइड नहीं करते हैं। ठीक है, हॉर्न। हॉर्न क्या होता है दोस्तों? दीज आर द हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन ऑफ अ फ्रेम। ठीक है, आपको दोस्तों हॉर्न दिख रहा होगा, जो हेड के नीचे जो आपको इन लार्ज पोर्शन दिख रहा है फ्रेम के बाहर, वो होता है आपका हॉर्न। हॉर्न का इस्तेमाल किस लिए करते हैं हम? कि आपको जब डोर फ्रेम फिक्स करनी होती है वॉल में, तो आप हॉर्न का इस्तेमाल करते हो। ठीक है, फॉर स्टेबिलिटी पर्पज। देन रिवेट। रिवेट क्या होता है दोस्तों? इट इज़ अ डिप्रेशन और रेसेट्स मेड इनसाइड द डोर फ्रेम टू रिसीव द डोर शटर। ठीक है, तो आपने जो एक्सेसिबल पार्ट है डोर फ्रेम का, जो होता है डोर शटर, डोर शटर्स को आप जब फ्रेम के साथ में कनेक्ट करते हो तो आपको ओपनिंग देते हैं, उसे कहते हैं रिवेट। ठीक है दोस्तों, तो कुछ बेसिक टर्म्स हमने देख ली। साथ ही साथ आपको दिख रहा होगा स्टाइल क्या होता है। ठीक है, तो स्टाइल होता है आपका वर्टिकल मेंबर। देन ट्रांसफॉर्म दिया है, रेल दिया है, आपको पैनल दिया है। तो आपने ये कुछ टर्म्स को याद रखना है। अगर आपको एग्जाम में पूछते हैं कि ड्रॉ द डायग्राम फॉर द डोर्स और विंडोज़ विथ प्रॉपर टेक्निकल टर्म्स, तो आपको ये याद रखना ज़रूरी है। ठीक है, देन लोकेशन ऑफ द डोर्स एंड विंडोज़। The number should be kept minimum. The location of the doors and windows should meet functional requirement of the room. The door should not be kept in the center of the wall. The windows should be located in the opposite wall, facing a door or another window to achieve the cross ventilation. From the point of view of fresh air, a window should be located on the northern side of a room. The sill should be located about 70 to 80 सेंटीमीटर अबाउट फ्लोर लेवल ऑफ द रूम। ठीक है दोस्तों, तो आपने मिनिमम नंबर ऑफ डोर्स एंड विंडोज रखनी है। ठीक है, लोकेशन ऑफ द डोर्स एंड विंडो किस तरह होना चाहिए? जो भी आपके रूम है, हॉल है, किचन है, बेडरूम है, उसके अकॉर्डिंग आपने क्या रखना है? रूम के अकॉर्डिंग आपने डोर्स और विंडो का साइज रखना है। देन द डोर शुड नॉट बी केप्ट इन द सेंटर ऑफ द वॉल। ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आपकी प्राइवेसी डिस्टर्ब हो सकती है अगर आप सेंटर में रखते हो। तो ये आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू, डिजाइनिंग पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देन द विंडो शुड बी लोकेटेड इन द अपोजिट वॉल। ठीक है, फॉर फेसिंग अ डोर और अनदर विंडो फॉर क्रॉस वेंटिलेशन। आपने क्या रखना है कि जो विंडोज़ होती है आपकी अपोजिट टू द, क्या रखना है? ओपनिंग रखनी है, जिससे आपको प्रॉपर वेंटिलेशन, क्रॉस वेंटिलेशन मिलता रहेगा। देन फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द फ्रेश एयर, द विंडो शुड बी लोकेटेड ऑन द नॉर्थन साइड ऑफ द रूम। तो हमें पता है दोस्तों कि नॉर्थन साइड में क्या होता है? कोल्ड एयर मिलती है हमें, जो सर्कुलेशन होता है एयर का काफ़ी अच्छा होता है। अगर अपने बिल्डिंग डिज़ाइन लॉ पढ़े होंगे तो अपने नॉर्थन साइड में अगर आप विंडो देते हो तो काफ़ी अच्छी बात है। देन द सिल शुड बी लोकेटेड अबाउट, सिल तो हमें पता है दोस्तों, हमने देख लिया था कि जो बॉटम मोस्ट पार्ट होता है विंडो का, उसे कहते हैं हम सिल। तो सिल आपका होना चाहिए 0.7 टू 0.8 मीटर अबव द फ्लोर लेवल। ठीक है, देन द टाइप्स ऑफ डोर। अब दोस्तों टाइप्स कौन से हैं?
So first one is arrangement of the component. Doors mainly classified on the basis of arrangement of the components, method or manner of the construction और working operations and metal doors. ठीक है, तो इन बेसिस पे हमने क्लासीफाई किया है उसे, तो हम एक एक करके देख लेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले ऑन द बेसिस ऑफ अरेंजमेंट ऑफ द कंपोनेंट। ठीक है, तो अभी कंपोनेंट्स हमने इसके पहले पढ़ लिया था। तो ऑन द बेसिस ऑफ दैट कंपोनेंट्स आपके जो 4 टाइप्स गिरे हैं, सबसे पहला है बैटन्ड एंड लेज डोर। ओके, देन है बैटन्ड लेज एंड ब्रेस डोर, बैटन्ड लेज एंड फ्रेम डोर, बैटन्ड लेज ब्रेस एंड फ्रेम डोर। तो दोस्तों एक एक कंपोनेंट क्या होता है, बैटन क्या होता है, लेज क्या होता है, हम एक साथ देख लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको दिख रहा है कि इसमें क्या है दोस्तों, एक है हॉरिजॉन्टल मेंबर और एक है वर्टिकल मेंबर। आपको 4 हॉरिजॉन्टल मेंबर दिख रहे हैं और 5 वर्टिकल मेंबर दिख रहे हैं वुडन के। इसे हमने करेक्ट करके बनाया है बैटन एंड लेज डोर। मतलब दोस्तों हम बैटन एंड लेज किसे कहेंगे, दीज आर द डोर्स कंसिस्ट ऑफ वर्टिकल बोर्ड्स। ठीक है, कॉल्ड बैटन। जो आपके वर्टिकल बोर्ड्स है उसे आप बैटन्स कहते हो, विच आर नेल्ड और स्क्रू टू द हॉरिजॉन्टल मेंबर। ठीक है, और हॉरिजॉन्टल मेंबर को हम कहेंगे लेजेस। ठीक है, तो आपने याद रखना है दोस्तों कि वर्टिकल मेंबर आर बैटन्ड एंड हॉरिजॉन्टल मेंबर आर लेजेस। ऑफन the batten are about 15 to 80 centimeter wide and 2 to 3 centimeter thick. The doors made with narrow battens like these have a better appearance. ठीक है, तो दोस्तों ये जो दरवाजे हैं ये है आपका बैटन एंड लेज डोर। ठीक है, आपने इमेज में देख लिया। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे। अब देखिए दोस्तों इसमें बैटन है, लेज है एंड ब्रेस डोर। तो आप गेस कर सकते हो कि हॉरिजॉन्टल क्या है हमारा, लेज है, वर्टिकल क्या है, बैटन है। तो जो इंक्लाइन मेंबर दिख रहा है दोस्तों वो है आपके ब्रेसेस। ओके, ब्रेसेस। तो हम देख लेंगे, दिस इज अ लेज एंड बैटन डोर टू विच अ ब्रेसेस हैव बीन एडेड टू प्रिवेंट सैगिंग। किस लिए लगा है हमने ब्रेसेस दोस्तों, जो इंक्लाइन मेंबर है वो हमने सैगिंग प्रिवेंट करने के लिए लगाए। दिस ब्रेसेस मस्ट बी स्लोप अपवर्ड फ्रॉम द हिंज एंड ऑफ द डोर एंड दे आर हाउस विथ अ स्क्यू नॉच इनटू द लेजेस। ठीक है, तो दोस्तों आपने क्या करना है कि दिस ब्रेसेस मस्ट बी स्लोप अपवर्ड फ्रॉम द हिंज। ठीक है, तो आपने क्या किया है इसे कि आपने इसे स्लोप किया है अपवर्ड फ्रॉम द हिंज। अगर आप देख सकते हो तो हमने किस तरह रखा है इसे कि आपका सैगिंग प्रिवेंट होना चाहिए। ठीक है, एंड दे आर हाउस विथ अ स्क्यू नॉच, और आपने उसे किसकी हेल्प के साथ में फिक्स किया है दोस्तों, स्क्यू नॉच के साथ में आपने उसे फिक्स किया है इनटू द लेजेस। ठीक है, अब नेक्स्ट है दोस्तों बैटन लेज एंड फ्रेम डोर। ओके, तो लेज, अब इसमें क्या है, बैटन क्या होता है दोस्तों, वर्टिकल, लेज है हमारा हॉरिजॉन्टल, और हमने फ्रेम ऐड किया है इसमें। ठीक है, तो कंपोनेंट बेसिस पे हम क्लासिफिकेशन देख रहे हैं, तो 3 कंपोनेंट है। इट इज़ अ इम्प्रूव्ड वर्जन ऑफ अ बैटन एंड लेज डोर विद अ प्रोविजन ऑफ फ्रेम। द टू वर्टिकल मेंबर्स नोन एज टाइल्स आर प्रोवाइडेड। ठीक है दोस्तों, तो आपने क्या किया है कि 2 वर्टिकल मेंबर्स कनेक्ट किए हैं विद द लेजेस, तो वो आपका बन गया फ्रेम। और जो वर्टिकल मेंबर आपने एक्स्ट्रा कनेक्ट किए उसे कहते हैं हम स्टाइल। क्या कहते हैं, स्टाइल। और जो इंटरमीडिएट जो आपके स्टाइल और लेजेस के बीच में वर्टिकल मेंबर है वो हो गया आपका बैटन। ओके, नेक्स्ट है दोस्तों बैटन लेज ब्रेस्ट एंड फ्रेम डोर। तो दोस्तों यहाँ पर चारों कंपोनेंट हैं, बैटन मतलब वर्टिकल, लेज मतलब हॉरिजॉन्टल, ब्रेस मतलब इंक्लाइंड एंड फ्रेम डोर मतलब आपने जो स्टाइल प्रोवाइड की है। ठीक है, वर्टिकल स्टाइल प्रोवाइड की है, तो सेम एज द अबव एक्स्ट्रा बेसिस दिए इसमें। ठीक है, अब फ्रेम एंड पैनल डोर। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अब क्या होता है कि फ्रेम तो है, फ्रेम में आपका लेजेस एंड स्टाइल है। ठीक है, फ्रेम किससे बना है हमारा, लेजेस एंड स्टाइल से। लेकिन आपने जो बैटन पोर्शन था उसे रिमूव कर दिया और आपने क्या किया, पैनल प्रोवाइड किए। ठीक है, दिस डोर कंसिस्ट ऑफ अ फ्रेम मेड अप ऑफ स्टाइल और टॉप रेल। ठीक है, अपने टॉप रेल को कहना है स्टाइल, बॉटम रेल एंड सम टाइम एन इंटरमीडिएट रेल। Into this framework, a plywood panel is fitted. This panel may fit into a groove or a rivet. ठीक है, तो दोस्तों डायग्राम दी है, आप देख लो। द नेक्स्ट है हमारा ग्लेज और सैश डोर। ठीक है, ग्लेज और सैश डोर। अब दोस्तों ग्लेज का मतलब क्या होता है कि आप आर पार देख सकते हो। ठीक है, these are provided where the visibility of the interior of the room is required. ठीक है, अगर आपको इंटीरियर रूम का विजिबिलिटी दिखाना है, फॉर एग्जांपल अगर आपका रेस्टोरेंट है, अगर आपको इंटीरियर लोगों को दिखाना है, अट्रैक्ट करना है, तो दोस्तों आप वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो ग्लेज एंड सैश डोर। ठीक है, देन फ्लश डोर कहाँ इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, द फ्लश डोर विथ अ फ्रेम कोर इज अ टाइप ऑफ डोर दैट वी फ्रिक्वेंटली मेक इन रूरल बिल्डिंग्स। ठीक है, दिस बिल्डिंग कंसिस्ट ऑफ अ फ्रेम विच हैज़ अ स्टाइल, top and bottom rails and a narrow intermediate rail.
It is covered on each side by a sheet of plywood. Plywood covered flush door cannot be used where they will expose to rain and sun. तो दोस्तों आजकल हम फ्लश डोर काफ़ी इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप देखते हो, आपने बाथरूम में देखा होगा, ठीक है, आपने बेडरूम्स के लिए भी देखा होगा। आप जहाँ पर एक्सपोज सरफेस है वहाँ पर फ्लश डोर इस्तेमाल नहीं कर सकते, इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, लेकिन आप इंटीरियर रूम्स में इसका इस्तेमाल कर सकते हो। काफ़ी सारे डिज़ाइन एंड पैटर्न में आपको फ्लश डोर देखने मिल जाएंगे और जनरली हम अभी इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या कौन से कंपोनेंट होते हैं दोस्तों, आपको इसमें स्टाइल होता है, ठीक है, और आपको स्टाइल एंड रेल मिलने देखने मिल जाते हैं और उसके ऊपर हम प्लाईवुड कवरिंग कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट है हमारा लेवर्ड डोर, लेवर्ड डोर्स। तो दोस्तों हमने काफ़ी सारे फिल्म्स में देखा होगा या फिर पुलिस स्टेशन में देखा होगा, ठीक है। दिस परमिट अ फ्री वेंटिलेशन थ्रू देम एंड एट द सेम टाइम मेंटेन द प्राइवेसी ऑफ द रूम, ठीक है। तो लेवर्ड डोर्स दोस्तों आपको एग्जाम में भी पूछा गया है। तो लेवर्ड डोर्स आपने देख लिया अभी क्या होता है, किस लिए इस्तेमाल करता है। यहाँ पर आपको फ्री वेंटिलेशन मिलता है प्लस आपकी प्राइवेसी भी मेंटेन रखते हैं, कहाँ, लेवर्ड डोर्स में। नेक्स्ट है दोस्तों वायर गेज डोर। अब आपको नाम से समझ रहा है कि वायर गेज और फ्लाई प्रूफ डोर शटर्स आर फिक्स टू प्रोवाइड अ फ्री एयर सर्कुलेशन एंड प्रिवेंट मॉस्किटोज, फ्लाइज, इंसेक्ट फ्रॉम एंटरिंग इनटू द बिल्डिंग, ठीक है। तो आपने वायर गेज और फ्लाई प्रूफ इसे हम डोर कहते हैं, ठीक है। फ्री एयर सर्कुलेशन के साथ में जो मॉस्किटोज है, ठीक है, फ्लाइज है, इंसेक्ट है, इससे प्रिवेंट करता है ये वायर गेज डोर, ओके। तो दोस्तों नेक्स्ट है हमारा रिवॉल्विंग डोर, ठीक है, इसे भी हमने कई बार देखा है। These are provided only at public spaces to provide entrance to one and exit to other person, ठीक है। काफ़ी अच्छा दिखता है दोस्तों, अगर आपने मॉल में देखा होगा, अगर आप कहीं सिनेमा हॉल में जाते हो तो वहाँ पर भी आपको देखने मिल जाएगा, ठीक है। देन स्लाइडिंग डोर, ओके। स्लाइडिंग डोर इज अ टाइप ऑफ डोर विच opens horizontally by sliding, whereby the door is either mounted on or suspended from a track, ठीक है, on a track, ठीक है। ये आपका स्लाइडिंग डोर। नेक्स्ट है दोस्तों स्विंग डोर, स्विंग डोर। ये भी दोस्तों काफ़ी फिल्मों में आपने देखा होगा। अ डोर दैट स्विंग्स ऑन अ डबल हिंज ओपन्स इन एदर डायरेक्शन, ठीक है। तो दोस्तों ये डबल हिंज पे हम इसे माउंट करते हैं और आप इसे अंदर या बाहर दोनों तरफ से ओपन कर सकते हो, ठीक है। देन आपका नेक्स्ट है कोलैप्सिबल स्टील डोर। आपने ये भी कई बार देखा होगा कि मेनली प्रोवाइडेड इन गोडाउन्स, वर्कशॉप, पब्लिक विंडोज एंड ईटीसी, ठीक है। देन है रोलिंग स्टील शटर डोर। ये भी काफ़ी कॉमन है, आपने कई सारे शॉप्स में देखा होगा। अ रोलर शटर, रोलर डोर और सेक्शनल ओवरहेड डोर इज अ टाइप ऑफ डोर और विंडो शटर कंसिस्ट ऑफ मेनी हॉरिजॉन्टल स्लैट हिंज together, okay. The door is raised to open it and lowered to close it. On the large door the action may be motorized. It provides a protection against wind and rain, ठीक है। अगर आपका काफ़ी बड़ा रोलर शटर डोर है तो आपको मोटराइज पैनल्स भी आपने देखे होंगे, मोटराइज आपको स्लैट कनेक्टर मिल जाती है, ठीक है। देन माइल्ड स्टील शीट डोर, ओके। तो दोस्तों मेनली प्रोवाइडेड इन द गोडाउन्स, वर्कशॉप, पब्लिक विंडोज ईटीसी, इट इज़ क्वाइट स्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो माइल्ड स्टील शीट डोर, ओके, आपने इसकी डायग्राम देख ली है। देन corrugated sheet steel door, okay, corrugated steel doors exactly same as the above except that the corrugated steel sheets are welded to shutter frame instead of EMI sheets, ठीक है। तो जैसा हमारा माइल्ड स्टील शीट डोर था, ठीक है, आपने इसी तरह से क्या होता है कि corrugated steel doors भी होता है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है दोस्तों कि आपने जो शीट्स है इसे वेल्ड किया होता है आपके EMI शीट के साथ, ठीक है। देन नेक्स्ट है हमारा हॉलो मेटल डोर। आपने इसे सिनेमा हॉल में देखा होगा दोस्तों। अपीयरेंस एज अ वुडन डोर बट हैव मोर स्ट्रेंथ, ठीक है। आपने पब्लिक बिल्डिंग्स में देखा होगा, आपने ऑडिटोरियम में देखा होगा, मोस्टली हॉलो मेटल डोर्स का इस्तेमाल किया जाता है। देन मेटल कवर्ड प्लाईवुड डोर। दोस्तों ये भी एक अच्छा मॉडिफिकेशन है हमारा कि आपको मेटल की स्ट्रेंथ मिलती है और प्लाईवुड का लुक मिल जाता है। तो दीज आर कंपोजिट डोर ऑफ प्लाईवुड एंड माइल्ड स्टील एंड आर रीजनेबल फायर प्रूफ, ठीक है। आपको ये फायर प्रूफ भी मिल जाएगा, ठीक है। तो होप दोस्तों आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। हमने जितने भी डोर्स के टाइप होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के मेटल मटेरियल के साथ में जो बना हुआ है कंपोजिट डोर्स है और उसे कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं देख लिया। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। हम इसी तरह से इंटरेस्टिंग लेक्चर लेते आएंगे, ओके। थैंक यू फ्रेंड्स।